ਚਾਹ ਦੇ ਤੂਤੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਜੰਗ ਦੀ ਤੂਤੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸੱਚ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਧਰਮ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਝੂਠ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਹੈ ਦੂਥੇ ਪਾਸੇ ਫੁੰਡਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਧਰਮ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅਧਰਮ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਰਾਂ ਦੇ ਧੇਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਾਇਆ કશવીર ઉચ્ચ ખા નહી સુકા નહીં કોઈ ફલા નહી સૂરજ ફૂકા પાસે તરફ નરેન્દ્રભાઈ મોદીની તાકત નું કોઈ साठ साल के नरेंद्र भाई मोदी के दस साल तराजू में वोलो में दस साल नरेंद्र भाई मोदी के साठ साल इस कांग्रेस पार्टी के आगे आगे मनमोहन सिंह पीछे चोरों की बरात इनके की गहराइयों से आवाज निकलेगी चंपा के दस फूल की एक कली मूर्ख की शारीघाट चक्र किए गोलकूट से पेड़ फस से खेत उपज से और इंसान अपने कर्म से जाना जाता है किसी नरमारे की छत के ऊपर कौआ बैठा हो कौआ बाज नहीं बन जाता परमात्म बोलिया परमात्म कुछ लोग की अदालत बच्चे आया परमात्मा की अदालत बच्चे आया जन दरबार आया जरा यार देखे वो यार मुबारक होंद नहीं मुबारक होंगे झोली भर लगा सिद्धू सच बोलगा तुम झोलिया भरना मुरादा पूरी करना जिन्हू चाह शह बना रहे हो लाल बत्ती ला के टुई टुई

बोलिए कांग्रेस साठ साल पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू आए, तुम्तु तुम्तु आए। ने कहने लगे 10 साल में इस देश को शिक्षित कर दूंगा 10 साल में इस देश से गरीबी हटा दूंगा क्या दा मेरा बाबा जी का पुल्लू भाई इधर नरेंद्र भाई मोदी कहते रहे कि इस देश को सोने की चिड़िया बनाए और कांग्रेस ही चीख चीख के कहते रहे इस देश को सोनिया की चिड़िया बनाए कुछ कुछ तो लिया बंदा हो चंगा चला समान मिलवा सके इंसान हो चंगा जरा ईमान नमा सके याद करके देखो याद करके देखो साठ साल में हरियाणा ने इस देश को चौधरी पे चौधरी चौधरी पे चौधरी चौधरी पे चौधरी थे शरीदेवर कहता था तारीख पे तारीख तारीख हरियाणा कहता था देव चौधरी पे चौधरी देव चौधरी पे चौधरी पांच साल एक दूसरा चौधरी पांच हाल एक दूसरा चौधरी अब चौधरी का जमाना गया दे बहुत अया मेरा बहुत अब सूरज निकलना चाहिए जैसे भी हो ये मौसम बदलना चाहिए और जो चेहरे रोज बदलते हैं नकाबों की तरह अब जनाजा धूम से उनका निकलना चाहिए। याद करते देखो याद करते देखो कि कैसा जमाना था जब हुडा से पहले किसी और का यहां पांच साल दस साल राज था तंत्र में रानी के पेट से राजा पैदा होता केला हो मेरा हो अंधा हो लूला हो लंगड़ा हो रानी के पेट से पैदा हुआ राजा फिर आया राजतंत्र यज्ञ होता था खुराता दौड़ता था जिसकी लाठी उसी की भैंस जो तकरावो रा राजा धीरे दौड़े फलते वो भी राजा लेकिन ये लोकतंत्र है लोकतंत्र में मत के के गर्व से पैदा होता है राजा आप बनाते आवाज एक खल खुला जनता की आवाज है परमात्मा की आवाज है लेकिन इन लोगों ने लोकतंत्र को गुंडा तंत्र में तब्दील कर दिया इन लोगों ने लोकतंत्र को ठंडा तंत्र में तब्दील कर दिया इतिहास क्या है याद करके देखो किसी डीआईजी ने बात नहीं मारी तो ठोक लो एमएलए ने बात नहीं मारी तो फार्म हाउस में ले जाके ठोक लो अगर पाप है तो सुन सहना उससे भी बड़ा पाप हैोबिंद गोबिंद सिंह नवजोत सिंह सब कुछ बोलना नहीं छोज पार मरता है बहादुर जीवन बार मरता है इस करके मैं जब तक जिंदा रहूंगा धमनिया मैं इन्हे अगे कद चुकूंगा नहीं और जब तक मेरी जिंदगी है नवजोत सिंह सिद्धू कदे बिगूंगा नहीं रोको नहीं रोको रोको हाला <laughs> हाले नहीं हले <laughs> ही जोशी कहीं किस इस कांग्रेस की जो ही आगे लगाएगा बोलो मैंने सच कहा कि नहीं क्या लोकतंत्र में तंत्र होना चाहिए क्या लोकतंत्र में थै राजनीति होनी चाहिए नहीं। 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 तो फिर जाके देखो गुजरात में गुल्छन गुल्छन फूल खिले हैं पंख लगे विकास को जिसने स्वर्ग न देखा हो वो जाएगी नया सृजन नही उमंग नहीं तरंग, छाती ठोक के ना इस बार मोदी सरकार बार मोदी सरकार नहीं बार बार मोदी सरकार मतलब परस्त यारों से कुछ नहीं होगा मतलब परस्त यारों से कुछ नहीं होगा मंच मतलब हो पे खोखले नारों से कुछ नहीं होगा एक ही चांद मोदी जैसा काफी है रोशनी के लिए सहस्त्रोकारों से कुछ नहीं कुछ उदाहरण है आपके सामने और गुरु गोविंद सिंह के दरबार में गुरु गोविंद सिंह के दरबार में किसी ने पूछा था गुरु साहब बंदा केड़ा चल रहा जनानी के लिए चलते कोई भी खर खर कर देख चौधरे को कुछा आठ फुटद कातों